हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि टेक्नो पॉप 5 LTE फ़ोन में आप लोग नो साउंड प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक टेक्नो पॉप 5 LTE फ़ोन है और इस फ़ोन में जो आपको नो साउंड प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, आपके फ़ोन में जो कोई भी साउंड नहीं आ रहा है, कॉल आने पर भी आपका फ़ोन जो है साउंड नहीं कर रहा है, नोटिफिकेशन आने पर भी साउंड नहीं कर रहा है, या आपके फ़ोन में जो वीडियोज़ वगैरह प्ले करने से भी साउंड नहीं आ रहा है, तो कैसे आप लोग जो अपने इस फ़ोन में नो साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो आज के वीडियो में मैं यही बताऊंगा गाइस आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नो साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा-सा नीचे ही आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का। तो इस साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो पहला वाला डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन मिलेगा। तो ये अगर आपके फ़ोन में ये ऑन है तो इसको सिंपली ऑफ कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर जो ये वॉल्यूम के स्विच है गाइस, इनको आपको फुल करके रखना है। अगर आपके फ़ोन में कुछ इस तरीके से एकदम कम किया हुआ है तो इनको जो है सबको फुल कर दीजिए एकदम से। करने से आपका जो नो साउंड प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर से जो है ये सब अगर कम होंगे जैसे कि मीडिया वॉल्यूम वगैरह, तो आपके फ़ोन में साउंड नहीं आएगा। उसके बाद रिंगटोन को एक बार चेंज कर लीजिए। यहाँ पर से किसी भी रिंगटोन को चूज़ करके उस पे क्लिक करके बैक कर देना, रिंगटोन चेंज हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एडवांस ऑप्शन, इस पे क्लिक करेंगे तो अगर आपके फ़ोन में चार्जिंग साउंड नहीं आ रहा, टच साउंड, इनको आप लोग यहाँ पर से ऑन ऑफ कर सकते हो। तो यहाँ पर से इनको करते ही आपका जो नो साउंड प्रॉब्लम है ना गाइस, वो भी ज़रूर से सॉल्व हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने टेक्नो पॉप 5 LTE फ़ोन में आप लोग नो साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मिलता है कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।